Good morning, everybody. Myself, Komal Sahani, Senior Lecturer, CDTM, Government Women's Polytechnic College, Ajmer, Third Year, Subject Theory of Fashion 3, Subject Code CD303, Theory and Tutorial, Unit Number 3, Career in Fashion Part 1, Introduction, Subtopic 3.1, Fashion Experts, Designer. First of all, we're going to learn about the introduction, that what is career in fashion and what are the different types of careers in textile industry. The textile industry is one of the oldest in the world. Indeed, textiles are as old as people themselves, as we have always sought textiles to meet a basic human need for clothing and protection. The word textile is from the Latin word texil, which means to weave. But nowadays, the word refers to a wide range of flexible materials made up of fibers, yarns, and fabrics. It also refers to a range of products from clothing through to textiles used in high-tech performance situations such as road building, building construction, and the production of composite materials for car. Vastra udyog duniya mein sabse purana mein se ek hai. Vastav mein vastra utne hi purane hain jitne log swayam hain. Kyunki humne vastron aur suraksha ke liye hamari bunyadi manviya zaruraton ko pura karne ke liye hamesha vastron ki mang ki hai. Kapda shabd Latin shabd texil se hua hai, और जिसका अर्थ है बुनाई करना. लेकिन आजकल शब्द फाइबर, यार्न और कपड़ों से बनी लचीले पदार्थों की एक विस्तृत श्रृंखला को संदर्भित करता है. ये उत्पादों की एक श्रृंखला को संदर्भित करता है. कपड़े से लेकर वस्त्रों के माध्यम से उच्च तकनीकी प्रदर्शन स्थितियों जैसे कि सड़क निर्माण, भवन निर्माण और कार निकायों के लिए समग्र सामग्री के उत्पादन में उपयोग किए जाने वाले वस्त्रों तक है. The historical importance of the textile industry means that it has been highly valued, included within the world of business. Indeed, weaving was the first industry to be fully mechanized and it was the catalyst to the industrial revolution. कपड़ा उद्योग के ऐतिहासिक महत्व का मतलब है कि यह अत्यधिक मूल्यवान है, जिसमें व्यापार की दुनिया भी शामिल है. वास्तव में बुनाई पूरी तरह से यंत्रीकृत होने वाला पहला उद्योग था और वह औद्योगिक क्रांति का उत्प्रेरक था. टेक्सटाइल कैन ऑफन बी पिजन्ड होल्ड एज बीइंग अबाउट फैशन, क्लोथिंग एंड स्विंग, with the aspiration career often being that of a designer. Whilst these are an important part of textiles, they do not fully represent the industry and there are a wide range of textiles area other than fashion. Along with a varied range of careers beyond the traditional role of a designer. Kapda aksar fashion, kapde aur silai ke roop mein ho sakta hai, जिसे अक्सर डिज़ाइनर के रूप में देखा जाता है. जब भी ये वस्त्रों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं, वे पूरी तरह से उद्योग का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं और एक डिज़ाइनर की पारंपरिक भूमिका से ये परे करियर की एक विस्तृत श्रृंखला के साथ साथ फैशन के अलावा वस्त्र क्षेत्रों की भी एक विस्तृत श्रृंखला होती है. A major perception about the industry is that it is only of interest to females. But careers in textiles are just as relevant to males, who play a key role in most areas of the industry. In particular, the increasingly scientific and technical elements of the modern textiles industry are often of interest to males considering a career in the industry.
उद्योग के बारे में एक प्रमुख ये धारणा है कि ये केवल महिलाओं के हित में ही होता है, लेकिन वस्त्रों में करियर केवल उन पुरुषों के लिए प्रासंगिक है जो उद्योग के अधिकांश क्षेत्रों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। विशेष रूप से आधुनिक वस्त्र उद्योग के तेजी से वैज्ञानिक और तकनीकी तत्व अक्सर उद्योग में करियर पर विचार करने वाले पुरुषों के लिए रुचि रखते हैं। देर आर अ ह्यूज नंबर ऑफ पोटेंशियल कैरियर्स इन द फैशन एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड बिलो आर सम ऑफ द की रोल्स अवेलेबल टू समवन हु इज इंटरेस्टेड इन दिस एरिया। नोट दैट द लिस्ट इज नॉट अ कंक्लूसिव वन एंड इज अ गाइडलाइन ओनली। Now there are various types of sectors in textile industry and we're going to go through those things also. The textile industry can be divided up into sectors. Aur textile industry jo hai wo sectors mein divided hoti hai. Each sector focuses on a different part of the industry. Each will have some specialist jobs relevant to that sector, but most sectors also have a lot of roles that are which are similar across all the sectors. Example: most require designers, technologists, machine operatives, retailers, etc. And this means that someone interested in being a designer has the choice of designing across a number of sectors. Example, being a sportswear designer or designing specialist, new materials for the construction industry. अब हम इसको हिंदी में इसका ट्रांसलेट करके समझने का प्रयास करेंगे। फैशन और वस्त्र उद्योग में बड़ी संख्या में संभावित कैरियर है और नीचे कुछ महत्वपूर्ण भूमिकाएं भी दे रखी हैं जो इस क्षेत्र में रुचि रखने वाले किसी व्यक्ति के लिए उपलब्ध है। ध्यान दें कि सूची एक निर्णायक नहीं है और केवल एक दिशा निर्देश है। अब कौन कौन से सेक्टर्स हैं यानी कि क्षेत्र हैं। वस्त्र उद्योग को हम क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है और प्रत्येक क्षेत्र उद्योग के एक अलग हिस्से पर केंद्रित होता है और इन प्रत्येक में उस क्षेत्र के लिए प्रासंगिक कुछ विशेषज्ञ नौकरियां होंगी, लेकिन अधिकांश क्षेत्र में बहुत सी भूमिकाएं हैं जो सभी क्षेत्रों में लगभग समान होती हैं। अधिकांश में डिज़ाइनर्स, टेक्नोलॉजिस्ट, मशीन ऑपरेटर्स, रिटेलर्स आदि की आवश्यकता होती है। इसका मतलब है कि डिज़ाइनर बनने के इच्छुक व्यक्ति के पास कई सेक्टर्स में डिज़ाइनिंग का विकल्प होता है। निर्माण उद्योग के लिए एक स्पोर्ट्सवेयर डिज़ाइनर या डिज़ाइनिंग विशेषज्ञ का के साथ नई सामग्री होना। अब हम यहाँ पे कुछ हमारे जो विकल्प हैं यानी जो हमारी सेक्टर्स हैं और उनमें कौन कौन से जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो थोड़ा सा हम पढ़ेंगे। जैसे कि पहला है टेक्नोलॉजिस्ट। टेक्नोलॉजिस्ट में जो तकनीकी विभाग से संबंधित होता है और जो टेक्निकली कोई भी काम करने के लिए सक्षम होता है, जैसे फाइबर टेक्नोलॉजिस्ट, फैब्रिक टेक्नोलॉजिस्ट, गारमेंट टेक्नोलॉजिस्ट, डाई टेक्नोलॉजिस्ट, मटेरियल टेस्टिंग टेक्नोलॉजिस्ट एंड प्रोडक्ट डेवलपमेंट टेक्नोलॉजिस्ट। तो उसमें कुछ टेक्निक्स का जो उनका जो पढ़ाई होती है उससे रिलेटेड वो थोड़ी हायर रेंज की होती है। फिर ये होता है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यानी निर्माण प्रक्रिया से संबंधित कुछ होते हैं जो केवल उत्पाद के निर्माण से संबंधित कुछ ऐसे विकल्प हैं वो मैं यहाँ पे पढ़ना चाहूँगी। जैसे मशीनिस्ट जो मशीन से संबंधित, सैम्पल मेकर, पैटर्न मेकर, फैब्रिक कटर, फिनिशिंग एंड प्रेसिंग, रिसर्चर, प्रिंटर, डायर, वीवर, निटर, प्रोडक्शन सुपरवाइजर एंड प्रोडक्शन प्लानर। फिर एक विभाग और होता है इसी में और वो होता है टेस्टिंग विभाग जो निरीक्षण करता है, ये टेस्ट करता है, जैसे क्वालिटी कंट्रोलर, मटेरियल टेस्टिंग, प्रोडक्ट टेस्टिंग, ट्रेंड्स एंड फैशन, कलरिस्ट, स्टाइलिस्ट, ट्रेंड फोरकास्टर, विजुअल मर्केंडाइजर, रिटेल एंड बिहाइंड द सीन्स रिटेल रोल्स, बायर, मर्केंडाइजर, एडवर्टाइजिंग एंड मार्केटिंग, सेल्स असिस्टेंट, रिटेल मैनेजर। अदर रिलेटेड कैरियर्स जो हैं जो विच आर रिलेटेड टू द फैशन आर द जर्नलिस्ट, फोटोग्राफर, ट्रेनर, टीचर, लेक्चरर,
प्रोसेस इंजीनियर, टेक्नीशियन, रिसर्च साइंटिस्ट, सिस्टम्स एनालिस्ट, कंप्यूटर प्रोग्रामर, मशीन इंजीनियर, टेक्नीशियन, टेक्नीशियन, ड्राई क्लीनिंग, एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजर्स एंड क्यूरेटर्स। एंड कुछ ऐसे भी होते हैं जो नॉन टेक्सटाइल स्पेशलिस्ट होते हैं जॉब्स एंड देट आर रिक्वायर्ड इन अ टेक्सटाइल, वो और टेक्सटाइल्स के इन्वायरमेंट में उनका बहुत ही इम्पोर्टेंस होती है और ये नॉन टेक्सटाइल्स होते हैं, मतलब दे आर नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू दीज पीपल्स, मतलब टेक्सटाइल्स से उनका कोई लेना देना नहीं होता है, बट स्टिल दे हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट जॉब्स लाइक अकाउंट्स एंड फाइनेंस, एडमिनिस्ट्रेशन एंड ऑफिस मैनेजमेंट, मेंटेनेंस, हेल्थ एंड सेफ्टी, ट्रांसपोर्ट एंड डिलीवरी, पैकेजिंग, वेबसाइट डिज़ाइन एंड मेंटेनेंस, कस्टमर सर्विस, सोशल मीडिया एंड सिक्योरिटी। सो दीज आर द वेरियस टाइप्स ऑफ जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और हम जब आगे वाले जो ई लेक्चर्स हैं उनमें हम इन सब चीज़ों को डिटेल में पढ़ेंगे। थैंक यू।